माँ ने सोचा बस खांसी है, एक चम्मच सिरप दे देती हूँ। लेकिन कुछ घंटों बाद बच्चा हमेशा के लिए चला गया। ये कोई फिल्म नहीं, ये सच्ची घटना है। मध्य प्रदेश में 17 से ज्यादा बच्चों की मौत कोल्ड्रिफ्ट सिरप पीने के बाद हुई। ये सिरप बनाया था एसरसन फार्मास्यूटिकल्स ने। जांच में सामने आया, इसमें था डाइथिलीन ग्लाइकॉल, वो जहर जो कार के एंटी फ्रीज में इस्तेमाल होता है। मात्रा 500 गुना ज्यादा। जिन बच्चों की खांसी ठीक होनी थी वो अब माँ की यादों में रह गए। सरकार ने कंपनी का लाइसेंस रद्द कर दिया, लेकिन वो घर आज भी सन्नाटे में डूबे हैं। अगर आपके घर में कोल्ड्रिफ्ट सिरप है, अभी फेंक दीजिए। हर दवा का नाम, कंपनी और बैच नंबर जरूर चेक करें। ऐसी सच्चाइयाँ सबको जाननी चाहिए। इस वीडियो शेयर करें और कमेंट में बताइए क्या आप अपनी दवाएं चेक करते हैं।